हाय गाइस, जैसे आपने कमेंट किए थे कि आपको फ्लाईबाय सुननी है AEW के एग्जॉस्ट के साथ, तो हम पहुंच चुके हैं हाईवे पे। ये हमारी हाईवे पे है और यहाँ पे हम फ्लाईबाय करेंगे इस बाइक के साथ, गोरिल्ला 450 के साथ। और कुछ ये ऐसे लुक्स हैं अभी इसके, तो दिखाते हैं तुम्हें फ्लाईबाय कि कैसे वर्क करता है ये एग्जॉस्ट। मिलते हैं फ्लाईबाय में। यूज़ हेडफोन्स फॉर बेटर एक्सपीरियंस। एग्जॉस्ट के साथ साथ हमने इसमें एयर फिल्टर भी चेंज किया है, वो BMC का ओरिजिनल है।